नमस्कार दोस्तों, मैं चिन्मय नागरे आपका स्वागत करता हूँ हमारे YouTube चैनल पे। आज हम दिखाने वाले हैं कि गियर से जो है खट आवाज आना या गियर जंपिंग होना या आपका पावर लॉसेस होना, ये सब चीजें किसके ऊपर डिपेंड करता है। ये एक फैक्टर है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसी फैक्टर के ऊपर सब कुछ डिपेंड है। ये एक फैक्टर यानी कि एक प्रॉब्लम है। ऐसे कई सारे प्रॉब्लम्स रहते हैं जो गियर रिलेटेड रहते हैं। सो इसमें से जो एक प्रॉब्लम है ये मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ऑफ कोर्स रामा हमारे साथ है, उनका स्टूडेंटशिप अभी भी चल रहा है। सो आज ये जो वीडियो है इसमें मैं डिटेल में ये बताऊंगा कि एग्जैक्टली इसमें क्या होता है और इसका रेमेडी क्या है। तो बुलेट में पकड़ो या कोई भी और मोटरसाइकिल पकड़ो तो इसमें प्रॉब्लम जो है ये सेम ही रहेगा। जरूरी नहीं है कि मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है तो इसी के रिलेट होगा। तो दोस्तों याद रखना, जिस गाड़ी में ये स्पेयर पार्ट आता है वो गाड़ी में ये प्रॉब्लम जरूर आता है। तो ऐसा क्या प्रॉब्लम है, गियर में खट आवाज क्यों आती है, या गियर जंपिंग क्यों होता है, या चेन का जंपिंग क्यों होता है, या आपका पावर लॉसेस कहां पे होता है। तो ये जो स्पेयर पार्ट है इसका नाम है ड्रम रबर। ड्रम रबर में अगर उसका जो साइज है वो अगर बढ़ गया, जिसमें मतलब आपका जो स्प्रॉकेट हब है या ब्रेक हब है जब बैठता है तो उसका जो साइज है यानी कि उसका जो खांचा है अगर उसका साइज बढ़ गया तो ये प्रॉब्लम आपको आने वाली है। तो देखते हैं दोस्तों, उसका मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखाऊंगा और इसका आपको मैं रेमेडी भी दिखाऊंगा। तो ये जो गाड़ी है थंडरबर्ड है। जरूरी नहीं है जैसे कि मैंने बोला कि ये पर्टिकुलरली यही गाड़ी में प्रॉब्लम रहेगा। तो ऐसा क्या है इसमें, तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये इसका स्प्रॉकेट है। आप देख सकते हैं कि एक सेकंड, आप देख रहे हैं कि स्प्रॉकेट जो है उसमें बहुत सारा गैप आ चुका है। यानी कि अगर मैं इसको राउंड में घुमाता हूं तो व्हील के साथ नहीं घूम रहा है, व्हील से अलावा घूम रहा है। तो जब हम गियर डालते हैं तो चेन जो है ये जंप मारती है सडनली, और गियर भी हार्ड हो जाता है या कभी कभी जंपिंग करता है। तो इसका मैं डेमो दिखाता हूं। हम गाड़ी शुरू करेंगे। गाड़ी शुरू करने के बाद इसका अगर फर्स्ट गियर डालते हैं तो इसमें क्या ऑसिलेशन आता है मैं आपको दिखाने वाला हूं। गाड़ी शुरू करने के बाद आगे का फ्रंट ब्रेक दबा के रखने का, गाड़ी स्टार्ट दबाए एंड देन फर्स्ट गियर डालना। व्हाट आर यू डूइंग, स्टार्ट दबाएंगे। देखा कि जब फर्स्ट गियर आप डालते हैं तो झटका जो है वो बहुत ज्यादा लगता है। ये झटका रिड्यूस करने के लिए सिंपल रेमेडी यही है कि इसका ड्रम रबर जो है ये आपको चेंज करना है। इसको कुशन रबर भी बोलते हैं या ड्रम रबर भी बोलते हैं। तो ये अगर आप स्पेयर पार्ट चेंज करेंगे तो काफी हद तक आपका जो गियर जंपिंग है या गियर हार्ड होना जो है ये कम हो जाएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि ड्रम रबर कैसे चेंज करते हैं। ड्रम रबर चेंज करने के लिए आपको कोई ज्यादा स्पैनर्स का या टूल्स का जरूरत नहीं है। इसमें जो 24 mm का जो नट दिया हुआ है, एक्सल नट है व्हील का, वो आपको सिर्फ निकालना है और उसके बाद व्हील को डिसलोकेट करके इसका जो ड्रम रबर है ये चेंज करना है। थंडरबर्ड में थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि आपका जो साइलेंसर आता है वो एग्जैक्टली वहीं पे है, और पर्टिकुलरली अगर ये गाड़ी में हम बात करेंगे तो इसका एक्सीडेंट होने की वजह से साइलेंसर और भी पास में आ चुका है। तो ये जो है नट आपको पहले खोलना है और उसके बाद व्हील को डिसलोकेट करके खोलना है। एक्सल को निकाल लेना है। एक्सल को निकालने के बाद आपको पीछे का जो व्हील है वो निकालना है। पीबी होने के कारण यानी कि थंडरबर्ड होने के कारण आपको इसका जो हाफ ग्रिल है वो निकालना है और फिर कैलिपर निकालना है।
इसका वीडियो मैं सेपरेट बनाऊंगा कि पीछे का व्हील कैसे खोलते हैं। तो अभी इसमें हम कैलिपर और नेट खोल के यानी कि ग्रिल खोल के फिर व्हील को बाहर निकालेंगे। तो दोस्तों जब भी आप पीछे के व्हील का काम करते हैं या आगे का व्हील का काम करते हैं तो याद रखना है कि गाड़ी के ये चक्के के नीचे इसको टायर रखना जरूरी है। अगर आप टायर नहीं रखेंगे और वो डायरेक्टली अगर डिस्क जो है वो जमीन पे रखेंगे तो जब भी आप कुछ भी काम करते हैं तो डिस्क के ऊपर लोड आता है और डिस्क बेंड होने का चांसेस बहुत ज्यादा रहता है। तो इसके लिए बेस्ट यही है कि एक पुराना टायर ले लो, उसके ऊपर आप इसको सुला दो ताकि ये जो है ये कांटेक्ट से मतलब कोई भी मेटल या जमीन से कांटेक्ट में नहीं रहेगा, जिसकी वजह से गाड़ी का जो डिस्क है वो सेफ रहेगा। नहीं तो वो खराब होने का चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर बेंड वगैरह हो गया तो फिर आपको डिस्क भी चेंज करनी पड़ेगी। तो ये जो रबर है, ये रबर में क्या प्रॉब्लम है आप देख सकते हैं। इसमें अगर आप गैप देखेंगे, इसका जो विड्थ है, ये विड्थ कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। अब ये रबर क्यों जाते हैं? पहली बात तो टॉर्क की वजह से, क्योंकि रबर जो है आफ्टर ऑल इसमें इलास्टिसिटी रहती है। दूसरी बात, थंडरबर्ड में थोड़े कम चांसेस है रबर जाने के, क्योंकि इसमें जो है ड्रम यानी कि ब्रेक ड्रम जो है वो रबर को हीट नहीं करता है। लेकिन आप जिनमें रियल डिस्क नहीं है उसमें गड़बड़ी क्या होती है कि जब आप ब्रेक अप्लाई करते हैं तो स्प्रॉकेट गर्म होता है और स्प्रॉकेट और ड्रम जो है, ब्रेक ड्रम जो है वो एक ही है, जो यूनिट इसके ऊपर बैठता है। तो गर्मी की वजह से रबर जो है वो पिघल जाता है या खराब हो जाता है या जल जाता है, तो उसकी वजह से उसमें रबर जाने के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो दोस्तों याद रखना, इसके रबर जो है वो सस्ते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही सस्ता आइटम है ये। तो ये स्पेयर पार्ट जो है वो करीबन आप कंपनी में अगर आप देखेंगे तो 152 रुपए का जो है 152 रुपीज में इसको आता है। तो इसको रिप्लेस करेंगे तो इसमें गियर जंपिंग कम होगा। अब गियर जंपिंग क्यों होता है? जब आप गियर डालते हैं तो ये गैप बढ़ने की वजह से इसमें जो है वो हब जो है वो आगे पीछे होता है, जैसे कि मैंने पहले आपको वीडियो में दिखाया हुआ है। तो ये रबर आप चेंज करेंगे तो एग्जैक्टली हब जो है ये परफेक्ट इसमें टाइट बैठ जाएगा, यानी कि स्नग फिट बैठ जाएगा। तो इसको अभी आपको रिप्लेस करना है, पुलर लेना है। अगर आपके पास पुलर नहीं है तो बेस्ट ये है कि आप स्क्रू ड्राइवर से निकाल सकते हैं। और दूसरी बात, इसमें ग्रीस नहीं लगाना है, क्योंकि ये जो है ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट को फिजिबल नहीं है। ध्यान रखना कि डिस्क के ऊपर जो है वो ऑयल नहीं लगना चाहिए, अगर लग गया तो इसको प्लेन वाटर से वॉश करना है। अब इसमें जो ग्रीस लगाया हुआ है ये गलत है, इसमें ग्रीस नहीं लगना चाहिए। तो हम इसको क्लियर करेंगे, पहले कपड़े से पोंछ के लेंगे। करने के बाद इसका इंस्टॉलेशन जो है वो बहुत सिंपल है, लेकिन हैमर मत यूज करना और कोई भी ऑयल या केरोसिन या ग्रीस इसको मत लगाओ। अगर आपको बिठाने में तकलीफ है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप सोप वाटर लगा सकते हैं जो ड्राई हो जाता है। सभी गाड़ियों को रबर जो है वो सेम है। आपको मैं दिखा देता हूं इसमें डिफरेंस कितना है। अगर आप देखेंगे तो दोनों का जो रेक्टेंगुलर शेप है इसमें ओवलिटी बहुत ज़्यादा, यानी कि इसका जो साइज़ है वो बहुत अलग है और इसका साइज़ जो है वो परफेक्ट है। इसको बिल्कुल भी हथौड़े से ठोकना नहीं है, बहुत आराम से जाने वाला रबर है ये। मैलेट यूज करना है। स्नग फिट करना है, फिर अच्छे से क्लीन इसको रखना है। इसको कोई ऑयल लगाना नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको लगता है कि नहीं जा रहा है तो इसमें आप सोप वाटर जो है स्प्रे कर सकते हैं, जिससे वो स्लाइड फिट हो जाए। सोप बाद में वो निकल जाता है। अब इसका जो व्हील है वो हम फिट करेंगे और फिर से हम डायग्नोस करेंगे कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों हमने रबर जो है, रबर बुश जो है या कुशन रबर्स जो है या ड्रम रबर जो है वो बिठाए हुए हैं। अब इसका टेस्ट करेंगे कि इसमें जो हमने डायग्नोस्टिक किया था वो परफेक्ट था कि नहीं। अब अगर हम देखेंगे तो फ्रंट ब्रेक, रियर ब्रेक दबाएंगे हम पहले।
और स्प्रॉकेट घूम रहा है क्या, या उसमें कोई हल्की सी प्ले है या नहीं है, वो देखेंगे। पहले ब्रेक लगाया हुआ है, अब देख सकते हैं आपको बिल्कुल भी कहीं पे भी प्ले नहीं आएगा। मैं आगे पीछे करने का ट्राई कर रहा हूँ स्प्रॉकेट को, लेकिन नहीं हो रहा है। अब हम गाड़ी चालू करेंगे एंड देन फर्स्ट गियर डाल के देखेंगे। गाड़ी को स्टैंड से निकालना है, फिर फर्स्ट गियर में डालना है गाड़ी को स्टार्ट करके। आपने देखा कि फर्स्ट गियर डालने के बाद या गियर डालने के बाद कोई भी आवाज नहीं आई, ऑसिलेशन जो है चेन का नहीं हुआ है और गाड़ी ने भी जंप नहीं किया है। तो दोस्तों याद रखना, अगर ऐसे कोई भी सिचुएशंस आते हैं तो बेस्ट वे यही है कि ड्रम रबर जो है वो रिप्लेस करना है, जिसकी वजह से आपका गाड़ी का जो गियर जंपिंग है या ऑसिलेशन का, चेन का ऑसिलेशन या चेन का आवाज़ जो है, इससे बहुत सारा कम हो जाता है। तो दोस्तों आपने देखा कि इसका रिपेयरिंग जो था वो बहुत सिंपल था, बट इसका डायग्नोस्टिक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना डायग्नोस्टिक आपका गाड़ी जो है रिपेयरिंग होना बहुत मुश्किल है। अगर रॉन्ग डायग्नोस्टिक रहेगा तो रॉन्ग स्पेयर पार्ट चेंज हो जाएंगे, परफेक्ट डायग्नोस्टिक रहेगा तो परफेक्ट स्पेयर पार्ट ही चेंज होने वाले हैं। क्योंकि रॉन्ग डायग्नोस्टिक में होता क्या है कि रैंडमली आप स्पेयर चेंज कर देते हैं और बाद में एंड ऑफ द डे आपका प्रॉब्लम वही के वही रहता है। तो डायग्नोस्टिक करते समय ध्यान में रखना है कि आपने क्या डायग्नोस किया हुआ है। सो धन्यवाद दोस्तों और देखते रहिए।